ये बन क्या रहा है? ये राड़ा चिकन। का ये है फ्राइड चिकन की पीस है और आपको पीसेज में सूप ढूंढना पड़ेगा। आप सूप के लिए चम्मच मारोगे ना नीचे से तो यूं पीस निकलते हैं। कितना हल्की हल्की सी ठंड, ऊपर से घुमार मंडी रानी झांसी रोड के नज़ारे और कुल्लू पाजीदा स्पेशल फ्राइड चिकन सूप। हेलो दोस्तों, अल्टीमेट और ऑसम वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल फूड मूड ऑफिशियल और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। तो दोस्तों ये तीनों चीज़ें काफ़ी हैं आपकी शाम को मज़ेदार बनाने के लिए। तो जैसा कि आपको पता चल चुका हुआ है, मैं आया हूँ रानी झांसी रोड पे गुल्लू चिकन पे और आज हम ट्राई करेंगे इनके टेस्टी टेस्टी चिकन सूप को। उसके साथ स्नैक्स है और उसके साथ है हमारा ग्रेवी चिकन। तो अभी देर ना करते हो, सबसे पहले मैं आपको मिलवाता हूँ गुल्लू पाजी से। गुल्लू पाजी कितने गए? आ जाओ। तो ये आ रहे हैं हमारे गुल्लू पाजी। कैसे हो जी? बढ़िया। वेलकम टू माय शो। हाँ जी, हाँ जी। तो गुल्लू बाजी ये बताओ कब से रेडी लगा रहे हो यहाँ पे आप? ये सन 2009 से लगा रहे हैं अच्छा। यहाँ पे। और क्या क्या होता है? आपका सूप तो बड़ा फेवरेट है, बहुत हाँ जी, टेस्टी है वो, सब मतलब बहुत मशहूर है। लेकिन और इसके साथ क्या आपका जो जाता है सबसे बढ़िया बढ़िया? हमारे यहाँ तंदूर से स्नैक्स के अंदर जाता है काली मिर्च चिकन। अच्छा जी। बड़ा मतलब सेल होता है यहाँ पे। अच्छा, काली मिर्च चिकन हो गया, मेरे मुंह में अभी पानी आ रहा है। और तो ये एक, अच्छा ये तो हो गया काली मिर्च चिकन। और मुझे ये बताओ टाइमिंग क्या है, आप कितने बजे यहाँ पे पहुँचते हो? हमारे यहाँ पे टाइमिंग है शाम को 6 से 11। ट्यूसडे क्लोज होता है। अच्छा, मंगलवार बंद रहता है बंद रहता है और शाम को 6 बजे से लेके 11 बजे तक का। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे आएँ तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि मंगलवार को मत आए, क्योंकि मंगलवार क्लोजिंग रहती है और शाम को 6 बजे ये लोग यहाँ पहुँच जाते हैं। 6 बजे से लेके 11 बजे तक 5 घंटे आपके पास, जितना मर्जी खाइए, जितना मर्जी इंजॉय कीजिए। तो गुल्लू जी चिकन तो हो गया, चिकन सूप तो हो गया। ये तो मैंने स्टार्टिंग में, मतलब आज स्टार्ट ही हम लोगों ने इसी से किया क्योंकि इतना टेस्टी है, इतना यम्मी है, मैं क्या बताऊँ। मैं अभी आपको दिखाता हूँ इसका। तो काली मिर्च चिकन आप हमें खिला रहे हो आज, और उसके साथ क्या खिला रहे हो? उसके साथ ग्रेवी हमारा स्पेशल है राड़ा चिकन। राड़ा चिकन। हाँ जी, हाँ जी। तो सर वो भी करवा दो। कराते हैं। ठीक है, तो एक बार मैं आपको मेन्यू पे नज़र डलवा देता हूँ दोस्तों। तो एक बार मैं आपको मेन्यू पे नज़र डलवा देता हूँ। सूप की इनके पास 1 2 3 4 5 6 वैरायटीज़ हैं सूप की। उसके बाद चिकन बिरयानी, काठी रोल, स्टार्टर स्नैक जिसमें तंदूरी चिकन, अफगानी चिकन, काली मिर्च चिकन जो हम खाने जा रहे हैं। उसके बाद हरियाली, मलाई मेथी, लेमन तंदूरी, बहुत सारी चीज़ें हैं। देन बोनलेस में आ जाता है ये पाजी, बोनलेस ही लाया साढ़े लिए भी, हाँ जी। काली मिर्च वाला। हाँ ओ भैया, हम बोन नहीं चबाएंगे, बोनलेस ही खाएंगे, इसलिए मैंने बोला अम्मी बोनलेस दे देना हमें भी, ठीक है। तो उसके बाद मेन कोर्स में जो ग्रेवी है इनके, मसाला चिकन, बटर चिकन, कढ़ाई चिकन, राड़ा, काली मिर्च, क्रीम और बहुत कुछ है। पढ़ ही देता हूँ, लेमन चिकन, चिली चिकन, तवा चिकन और एग कड़ी रह गया था। तो दोस्तों ये था मेन्यू इनका, और मेन्यू काफ़ी लंबा चौड़ा है और जो प्राइजेज़ आप देखो, प्राइजेज़ बड़े सही वाले हैं। और इनकी ये जो शॉप है ये बेसिकली, मैं एक साइड पे होता हूँ, ये दिखाता है आपको। तो ये जो है ये ऑटो है, तो ये 3 व्हीलर है और इस 3 व्हीलर को पूरा उन्होंने किचन बना रखा है, प्रॉपर वे में किचन है। यहाँ पे सब कुछ सिस्टम के साथ सेटअप होता है और चलता है। तो अभी मैं यहाँ पे ले रहा हूँ छोटा सा ब्रेक, लेट मी फिनिश द सूप, और उसके बाद मैं आपसे मिलता हूँ चिकन के साथ, चिकन काली मिर्च और राड़ा चिकन के साथ। तो दोस्तों ये है हमारा, जो मैं आपको दिखा दूँ करीब से, सोचा एक बार कि जो चिकन सूप है। तो ये देखो पीसेस 70 रुपये का ये है, फ्राइड चिकन की पीस है और आपको पीसेज में सूप ढूंढना पड़ेगा। आप सूप के लिए चम्मच मारोगे ना नीचे से तो यूँ पीस निकलते हैं।
एक ले लो, 2 ले लो, देखो कितने पीसेस हैं। तो पूरा चिकन सूप और मज़ेदार पूरा बना हुआ है। तो अब मैं इसे करता हूँ फिनिश, तब तक हमारा काली मिर्च चिकन लग के आ रहा है। उससे पहले इसको फिनिश कर लेना। हाँ ये बन क्या रहा है? ये राड़ा चिकन। बेटा एक फिश टिक्का लगा दो। एक पीस टिक्का लगा। तो लो जी दोस्तों, मेरे साथ है हरप्रीत सिंह जी और अमनदीप सिंह जी। इनके जो कुछ रेगुलर कस्टमर हैं उनमें से एक हैं। तो हरप्रीत जी, ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ? ਇੱਦਾਂ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮਾਲ ਫਰੈਸ਼ ਹੁੰਦਾ, ਇੱਕ ਇਹਦਾ ਚੀਪ ਐਂਡ ਬੈਸਟ ਆ। ਜਿੱਥੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਦੀ ਬਣਾਉਂਦਾ, ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜੈਨੂਅਨ ਹੁੰਦਾ। ਆਪਾਂ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚੋਂ ਟਰਾਈ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਜਾਂ ਬਿਰਿਆਨੀ 100-200 ਦੀ ਦਿੰਦਾ, ਆਮ ਵਧੀਆ ਪਲੇਸਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ 600 ਰੁਪਏ ਦੀ ਆ। ਯਾਨੀ ਹਰੇਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਪਹੁੰਚ ਵਿੱਚ ਆ, ਚੀਪ ਐਂਡ ਬੈਸਟ ਆ। ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਮਾਲ ਫਰੈਸ਼ ਹੁੰਦਾ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਿਆਰ ਕਰਦਾ। ਵੀ ਧੋਖੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਵੀ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਿ ਕੁਝ ਕੀ ਖਵਾਤਾ ਜਾਂ ਕਸਟਮਰ ਦੇ ਮਨ 'ਚ ਡਾਊਟ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਖਿਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਹਮਣੇ ਚੀਜ਼ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੰਦਾ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਫਾਇਦਾ। और ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਇੱਥੇ? ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ ਸਾਲ 1.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਤੋਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਗੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ, ਕਦੇ ਕੋਈ ਇਹ ਤੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਲੰਮੀ ਪੇਸ਼ੈਂਸ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਖਰਾਬ ਚੀਜ਼ ਆ ਗਈ। ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਤਾਜ਼ੀ ਚੀਜ਼ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੰਦਾ, ਜੋ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਲਾਈਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਮਨਦੀਪ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਇੱਥੇ ਦਾ? ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਇਹ ਆ ਕਿ ਆਪਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਜ਼ਾ ਮਾਲ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਸਾਹਮਣੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਆ ਤੇ ਕੋਸਟਲੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਸੰਦ ਕਿਹੜੀ ਆਈਟਮ ਹੈ? ਤਾਂ ਬਿਰਿਆਨੀ ਹੋ ਗਈ, ਸੂਪ ਹੋ ਗਿਆ, ठीक है ना। बाकी इन्हों की फिश भी बहुत अच्छी है और इस टाइम जी है। तो दोस्तों ये थे मेरे साथ हरदीप जी और अमनदीप जी। जैसे कि उन्होंने बताया कि यहाँ पे जो भी सामान मिलता है काफ़ी फ्रेश होता है, कॉस्ट बहुत जेन्युइन है और प्राइस भी मतलब कॉस्ट बहुत जेन्युइन है और सामान भी बड़ा सही होता है। तो डेफिनेट है यार, कस्टमर तो आएगा ही आएगा। तो हमारा भी ये लग के आ चुका हुआ है, मैं आपको दिखा दूँ, काली मिर्च और राड़ा चिकन। तो अब हम इसको करते हैं टेस्ट। तो आइए मैं शुरू करता हूँ काली मिर्च से। थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। तो लो जी दोस्तों, हमारा राड़ा चिकन और काली मिर्च, तंदूरी काली मिर्च चिकन दोनों लग के आ चुके हैं और मैं टेस्ट करने जा रहा हूँ पहले तंदूरी काली मिर्च चिकन। तो दोस्तों अभी मैंने टेस्ट किया ये चिकन काली मिर्च, तंदूरी चिकन काली मिर्च वाला, और मज़ेदार, ऑसम। और सबसे बड़ी बात, चिकन बड़ा टेस्टी है यार, बिल्कुल फ्रेश, मुंह में घुल गया जैसे जाते ही ना, ज़्यादा चबाना नहीं पड़ा और इतना फ्रेश लग रहा था चिकन की क्या बताऊं। काली मिर्च, नमक और बाकी मसाले बड़े सही हैं। एक चीज़ मुझे बड़ी खली, वो मैं भी इनको बोलूँगा अभी कि सजेशन भी है। पाजी इधर आओ जरा, कितने का गुल्लू भाजी? आ जाओ गुल्लू भाजी। पाजी एक चीज़ दसो मैनू तुसी, बहुत वधिया चिकन अल्टीमेट है, टेस्टी है, पर मैं प्याज किवें खाऊंगा, सलाद किवें खाऊंगा, हाउ कुड इहदे नाल? सो मेरा इनको सजेशन है, तो सजेशन है जी हाँ जी, हाँ जी। कि जो इदा दी कोई चीज़ जो चम्मच जरूर दो नाल यार। तो लो जी दोस्तों, चम्मच आ गए हैं और अब मैं सलाद भी टेस्ट करने जा रहा हूँ। तो ठीक है भैया, ये चीज़ अच्छी है, लेकिन इसको खाने के लिए तो आपको चम्मच की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसको अभी मैं रख ही देता हूँ। बात कर रहे थे चिकन की, चिकन इज़ सो यमी, सो गुड और सो ऑसम। तो अब हम टेस्ट करने जा रहे हैं राड़ा चिकन इनका, और मैं इसको करता हूँ आगे, और ये आ गया हमारे सामने राड़ा चिकन। देखने में बहुत अच्छा लग रहा है और गर्मा गर्म है, भाप भी निकल रही है, एंड ऊपर मक्खन मलाई सब डला हुआ है। चिकन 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 पीस तो नहीं, मैं अभी सबसे पहले ग्रेवी टेस्ट करूँगा। ग्रेवी बहुत अच्छी है, इस गुड। राड़ा चिकन का मतलब ये है कि रड़ा हुआ, और ये जो मसाला है काफ़ी रड़ा हुआ, स्मोकी फ्लेवर के साथ है और बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे,
क्योंकि जैसे ही मैंने ग्रेवी ली, ग्रेवी के पीस में भी एक छोटा सा चिकन का पीस आ गया, तो मुंह में इतना बढ़िया टेस्ट हो गया ना। और अब मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ कि ये ज़्यादा अच्छा है कि ये ज़्यादा अच्छा है, लेकिन मैं यही कहूँगा कि दोनों ही बहुत अच्छे हैं। तो लेट मी फिनिश दिस। तो मैं और मेरा बेटा हम दोनों हैं, इसको हम फिनिश करके फिर आपके पास आते हैं और उसके बाद बात करेंगे आगे की। तो दोस्तों, वी हैव जस्ट फिनिश द फूड और इट इज़ सो गुड, सो यमी, सो ऑसम। बहुत मज़ा आया, लेकिन मुझे जिसमें सबसे ज़्यादा मज़ा आया वो था चिकन काली मिर्च और उसके साथ जो सॉसेस थी ग्रीन और रेड। मेरा मुंह में अभी तक मतलब जल रहा है, अंदर से आग लगी हुई है। वी हैव द वाटर, क्योंकि काफ़ी तीखा हो गया था सॉस के साथ खाने से। बाकी रही बात राड़ा चिकन की, ग्रेवी वाज सो गुड। और जो यहाँ की आज की स्टार डिश थी वो है ये जो भाई साहब पी रहे हैं, ये है चिकन सूप। तो कैसा लगा चिकन सूप आपको? It's amazing. अमेजिंग। तो पहली बार ट्राई कर रहे हो या पहले भी आए हो? No, regular. रेगुलर। योर गुड नेम? एकदीप। एकदीप सिंह। तो दोस्तों, मुझे मिले यहाँ पे एकदीप सिंह, काफ़ी यंग एज है इनकी, और ये मुझसे पूछ रहे थे कि हम किस लिए यहाँ पे शूट कर रहे हैं। तो मैंने इनको बताया कि ये जो मेरे दोस्त हैं, ये मेरी फैमिली है यूट्यूब वाली, इनको हम लोग रोज़ एक एपिसोड देते हैं फूड का, लुधियाना फूड का। तो इसके लिए शूट चल रहा था और आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा एकदीप। विश यू वेरी बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर। और हम भी अब एंड करते हैं दोस्तों। लोकेशन के बारे में बता दूं, मैं हूं रानी झांसी रोड पे कुमार मंडी के पास। यहाँ पे सरकारी औद्योगिक सिखलाई संस्था है, उसके बिल्कुल ऑपोजिट, ये मालाबार के बिल्कुल साथ में है। यहाँ की लोकेशन जो है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो जल्दी ही मिलते हैं ऐसे ही एक और फूड वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन उससे पहले वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तो जल्दी ही मिलते हैं ऐसे एक और वीडियो के साथ। बाय बाय। All the best for your channel. थैंक यू।